तुमसे मिलके दिल का है जो हाल क्या कहें, हो गया है कैसा ये कमाल क्या कहें। एपिसोड नंबर 13। जय श्री महाकाल। आप सभी लोग को आज के ब्लॉग में आपको लेके चलते हैं जिला परिषद भवन हेनो मोड़ के ठीक सामने राहुल के चिकन तंदूरी दुकान पे। हमारे शहर श्री बंसीधर नगर में अगर रेस्टोरेंट की बात कहीं चिकन तंदूरी अवेलेबल है तो है राहुल के इस छोटे से दुकान में। यहाँ पे छोटी छोटी पीसेस करके तंदूरी तो खिलाया जाता है, लेकिन अगर आप फुल चिकन की तंदूर चाहते हैं तो वो भी यहाँ पे अवेलेबल है और हाइजीन की पूरी व्यवस्था की गई है। तो भाई ये चिकन तंदूरी कैसे खिला रहे हो? ये सीख जो है ना, इसमें 5 से 6 पीस है जो 100 रुपए का आपका लग जाएगा, और जो ये लेग पीस है 2, ये भी आपका 100 का ही पड़ेगा। अगर और भी ज्यादा जानकारी चाहिए तो नीचे राहुल का नंबर है, आप कांटेक्ट कर सकते हैं। और मेरी माने तो रेस्टोरेंट छोड़ के आप यहाँ पे चिकन तंदूरी का मजा जरूर लें, सस्ता में सबसे अच्छा और टेस्टी भी।